जमीन बोली के सरदारे पैगंबर आने वाला है। फलक बोला कि हक का खास दिलबर आने वाला है। तो मलक बोले कि रहमत का समंदर आने वाला है। फिर कहा हूरों ने जग में बंदा परवर आने वाला है। सितारे आ चुके अब माह अनवर आने वाला है। अभी जिब्रील उतरे भी न थे काबे के मिंबर से कि इतने में सदा आई ये अब्दुल्लाह के घर से। क्या रबीउल अव्वल के दिन